Hello everyone, my name is Yashleen and today we'll be studying the poem Fog by Carl Sandburg. So the poem says, the fog comes on little cat feet. It sits looking over harbor and city on silent haunches and then moves on. तो ये थी हमारी पोएम. अब हम इसको और ज़्यादा अच्छे से समझेंगे. तो फॉग का मतलब क्या होता है? अ थिक क्लाउड ऑफ टाइनी वाटर ड्रॉपलेट्स प्रेजेंट इन द एटमॉस्फेयर स्पेशली इन विंटर. तो आप लोगों ने देखा होगा कि जब विंटर का सीज़न होता है तो एक वाइट कलर की परत होती है एटमॉस्फेयर में, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा विजिबिलिटी जो है वो कम हो जाती है. अब फॉग को हम धुंध भी कहते हैं, कोहरा भी कहते हैं, और इसकी वजह से विजिबिलिटी जो है ना वो ज़ीरो हो जाती है और उसकी वजह से बहुत ज़्यादा एक्सीडेंट्स और मिस हैपनिंग्स होती हैं. तो पोएट जो है वो इस पोएम में क्या कहते हैं वो पहले एक्सप्लेन करते हैं दैट द फॉग एंटर्स द सिटी. अब यहाँ पे पोएट जो है वो डिस्क्राइब करते हैं द एडवांसमेंट ऑफ फॉग टुवर्ड्स द सिटी वेरी स्लोली एंड कामली लाइक अ कैट ऑन इट्स लिटिल फीट. अब पोएट जो है ना वो कंपेयर करते हैं फॉग को कैट से. वो कहते हैं कि जैसे एक कैट अपने लिटिल फीट के ऊपर एंटर करती है एक घर के अंदर, वैसे ही फॉग जो है वो सिटी के अंदर एंटर करते हैं बहुत ही ज़्यादा कामली और बहुत ही ज़्यादा साइलेंटली. One never knows how and when the fog will enter the city. अब हम ह्यूमंस जो है हम प्रिडिक्ट नहीं कर सकते कि फॉग जो है वो कब सिटी में एंटर करेगी और कैसे एंटर करेगी. सिमिलर टू अ कैट that enters our home silently in an unpredictable manner. अब जो कैट है वो भी घर के अंदर एक बहुत ही अनप्रडिक्टेबल मैनर में एंटर करती है. हमें नहीं पता चलता कब वो एंटर कर जाते हैं, कैसे एंटर करते हैं, हम प्रिडिक्ट नहीं कर पाते. वैसे ही जो फॉग है वो भी एक अनप्रडिक्टेबल मैनर में एंटर करती है. कंपैरिजन. अब जो पोएट है वो कंपेयर करते हैं फॉग को कैट से. इस पूरी पोएम में ही वो एक कंपैरिजन करते हैं. तो पोएट जो है वो कहते हैं that the fog enters the whole city just like a cat sits silently by folding her legs behind itself, looks around the nearby places and things. अब जो पोएट हैं वो कहते हैं कि जैसे एक कैट है वो अपनी लेग्स फोल्ड करके बैठी होती है बहुत ही ज़्यादा साइलेंटली और अपनी आसपास की जो जगहें हैं उन्हें देख रही होती है, वैसे ही जो फॉग है वो पूरी सिटी के ऊपर बैठी होती है और उसे कवर करती है. सिमिलरली इट सीम्स that the fog silently covers the whole of the city and the harbor and is sitting over them looking around like a cat. अब वैसे ही फॉग जो है वो पूरे हार्बर और सिटी के ऊपर कवर करके बैठी होती है और वहाँ पे वो एक कैट की तरह ही अपने आसपास की जो जगह है उसे देख रही होती है. फॉग मूव्स ऑन. अब फॉग जो है वो एंटर करती है, उसके बाद वो हार्बर और सिटी को कवर करती है एंड देन इट साइलेंटली मूव्स ऑन. After a while, the fog leaves the city and moves on. अब थोड़ी देर बाद जो फॉग है वो सिटी को छोड़ के वहाँ से चले जाती है. एंड इट इज़ अ नेचुरल फिनोमिना. अब हमें पता है जो फॉग है वो ज़्यादा देर तक एक प्लेस पे नहीं रहती, तो ये एक नेचुरल फिनोमिना है कि वो कुछ टाइम आती है एंड देन इट मूव्स ऑन and leaves the place after some time silently without being noticed by anyone. बिना किसी के नोटिस में आए जो फॉग है वो सिटी को बहुत ही साइलेंटली वहाँ से चले जाती है. अब ये पूरी पोएम जो है ना ये एक मेटाफर है. मेटाफर का मतलब होता है कि किसी एक चीज़ को किसी और चीज़ का रूप देके उसमें हम सिमिलैरिटी करते हैं. अब इस पोएम में भी जो पोएट है वो कैट और फॉग के बीच में एक कंपैरिजन करते हैं. वो दोनों को कंपेयर करते हैं कि दोनों एक जैसे ही है. और जो पोएट है वो आपने देखा होगा कि वो कितने पॉजिटिव वे में फॉग को दिखाते हैं. यूजुअली जो फॉग होती है, जब धुंध होती है, तो जो विजिबिलिटी है वो ज़ीरो हो जाती है. उसकी वजह से हम लोगों को कितनी ज़्यादा इनकन्वीनियंस फेस करनी पड़ती है. बहुत से एक्सीडेंट्स होते हैं, बहुत सी मिस हैपनिंग्स होती है फॉग की वजह से. यूजुअली फॉग को हम एक नेगेटिव वे में देखते हैं, लेकिन इस पोएम में जो पोएट है उन्होंने बहुत ही ब्यूटीफुली और बहुत ही पॉजिटिव वे में फॉग को डिस्क्राइब किया और कंपेयर किया एक कैट से. So this was all in the poem, and now let's proceed to the question and answers of this poem. So the first question says, does this poem have a rhyme scheme? This poem has no rhyme scheme. It is in blank verse.
Next question, what is harbor? It is an area of water protected from the open sea by land or walls in which ship can shelter. The next question, what does Sandburg think the fog is like? He thinks that it is like a cat. Next question, how does the poet describe the fog in the poem? In this short poem, the poet describes the coming and going of fog. He compares the coming and going of the fog with the movement of a cat. Just as a cat comes on its silent feet without making any noise, so comes the fog and sits looking over the land and the sea. It also makes no noise when it approaches, and then it goes ahead as quietly as a cat does. To describe the fog, the poet has very beautifully used the metaphor of a cat. The next question, find 3 things that tell us that the fog is like a cat. So the 3 things are that it comes quietly like a cat, it stays for some time like a cat and looking all around, and then it moves on quietly like a cat. So this was all in the poem, and I hope that you all understood it. Till then, I'll see you in the next video. Bye.